आज मैं एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर आपसे बात करने के लिए आया हूँ। ऐसा विषय जो सुनने में तो लगेगा कि कुछ भी नहीं है, लेकिन जब हम इसको जानेंगे तो पता चलेगा कि ये कितना बड़ा है। छोटे छोटे बच्चों को आसानी से जो हम कफ सिरप दे देते हैं, उसकी वजह से क्या नुकसान होता है। आपको मालूम है कि कफ सिरप हमारे देश में एक साइलेंट एपिडेमिक का रूप ले रहा है और WHO, एम्स जैसी संस्थाओं ने तो ये भी कहा है कि बड़े होकर नशे के आदत पड़ना कफ सिरप से ही शुरू होता है। जी हाँ, ये बहुत बड़ी समस्या है। आइए इसको थोड़ा डिटेल में समझते हैं। कफ सिरप वाकई में दी तब जाती है जब किसी भी बच्चे को थोड़ी सी खांसी आती है। खांसी आना एक स्वाभाविक सी प्रक्रिया है। अगर हमारे सांस लेने के रास्ते में कोई भी जर्म्स है तो शरीर खांसी लेकर उसको बाहर करने का प्रयास करता है। दूसरी समस्या जो हमको इसमें महसूस होती है वो होती है कफ की। कोई म्यूकस या कफ हमारे शरीर में जब बन जाता है तो हमें लगता है कि अरे ये तो बड़ी भारी समस्या है, इसको जल्दी खत्म करो। जबकि जो कफ बनता है वो शरीर का एक डिफेंसिव मैकेनिज्म है और वो हमें मदद करता है। माताएं, पिता ऐसा सोचते हैं कि बच्चे को जल्दी से आराम मिल जाए, इसके लिए वो कफ को दुश्मन मानते हैं और तुरंत जाकर किसी मेडिकल स्टोर से कोई भी एक कफ सिरप लेकर चले आते हैं। कफ सिरप दे देने से बच्चे को नींद आ जाती है, आराम मिलता है, उसकी खांसी भी बंद हो जाती है, पर उसकी वजह से बहुत भारी नुकसान हो जाता है। आपको मालूम है कफ सिरप के अंदर में वाकई में होता क्या है? बहुत सारे केमिकल होते हैं, जैसे कि एंटीहिस्टामिन होते हैं, कुछ कोडीन जैसा सब्सटेंस होता है और कुछ अल्कोहल रिलेटेड भी प्रोडक्ट्स होते हैं। ये सारी चीज़ें दिमाग की ग्रोथ पर सीधा प्रभाव डालती हैं, हमारे दिमाग को सुस्त करती हैं, हमें नींद आती है, हमें रिलीफ महसूस होती है, पर हमें पता भी नहीं चलता और हमारा दिमाग सुस्त हो जाता है। इन दवाओं में कुछ ऐसी भी चीज़ें होती हैं जिनसे हमें नशा होता है। बहुत सारी जगह तो ऐसा होने लगा है कि माताओं ने देखा कि अरे इस दवाई को देने से नींद आ जाती है, अगर बच्चा थोड़ा चंचल है, वो समय पे नहीं सोता है, तो इसका गलत उपयोग बच्चे को सुलाने के लिए भी किया जाता है। ये बहुत गलत है। हमें ये समझना होगा कि जिस बच्चे को आज हमने कफ सिरप की आदत डला दी, वही बच्चा जब बड़ा होगा तो अलमारी में जब उसको दिखेगी कोई कफ सिरप की बोतल तो उसका वो सेवन खुद कर लेगा। आप सोचिए, एक छोटा सा बच्चा जो आगे चल के डॉक्टर, इंजीनियर, एस्ट्रोनॉट, कोई बड़ा वैज्ञानिक बन सकता है, उस बच्चे के दिमाग की ग्रोथ के साथ हम लोग क्यों खिलवाड़ कर रहे हैं? आपको इसे रोकना है। आपको हमेशा ये ध्यान देना है कि बच्चे का शरीर हमेशा किसी भी बीमारी से लड़ने के लिए उपयुक्त है। वो स्वयं लड़ सकता है, उसको केवल थोड़े से सहारे की जरूरत है। थोड़ा सा रेस्ट, थोड़ा सा जो घरेलू उपाय हैं जैसे कि स्टीम इनहेलेशन, जैसे कि शहद, इस तरीके की चीज़ों से ही उसको मदद हो जाती है। उसको और ज़्यादा की आवश्यकता नहीं है। अगर आवश्यकता पड़ती है तो आपके पास डॉक्टर्स हैं, आप उनसे पूछिए। उनसे पूछने के बाद ही आप दवाई लीजिए। आप ये जान लीजिए, WHO सीधा सीधा कहता है कि अगर 10 साल की उम्र नहीं हुई है तो बच्चे को कफ सिरप देने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। बच्चे के समय के लिए आप उसको रेस्ट करें, आप उसको अच्छा आराम दें। आप ये ध्यान दें कि बहुत सारे भारत के राज्यों में जैसे कि पंजाब, बिहार, उत्तर प्रदेश, कफ सिरप ही पहला कारण बनता है बच्चों के नशे में जाने का। एडिक्शन का बहुत बड़ा कारण है।
और हमारे शरीर की इम्यूनिटी को भी सप्रेस कर देता है, कमज़ोर बनाता है बच्चों को। इसलिए हमको ये ध्यान देना है कि पहली चीज़ तो किसी भी बच्चे को अगर परेशानी हो तो हड़बड़ाएं नहीं, उसको अपने आप ठीक होने दें। अगर परेशानी बढ़े तो आप डॉक्टर से सलाह लें, डॉक्टर जैसा एडवाइस करें वैसा ही करें, और अगर उसके बाद भी आराम नहीं मिलता तो और आगे जाएं और बड़े डॉक्टरों से बात करें। हो सकता है बच्चों को सांस लेने में कोई प्रॉब्लम आ रही हो सकता है ऐसी प्रॉब्लम्स हों जिसको आप ना समझ पा रहे हों। ऐसे केस में डॉक्टर से सलाह लेना और ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप कफ सिरप देकर किसी बच्चे की हो सकता है कोई बड़ी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो, उसको आप दबा रहे हो, ये हमें नहीं करना है। इससे ठीक होने के बजाय नुकसान भी हो सकता है, इसलिए ध्यान दें। अब आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर पर 1000 से अधिक डॉक्टर्स तुरंत उपलब्ध हो गए हैं। किसी भी प्रकार की बीमारी हो, आप अपने मेडिकल स्टोर पर जाइए, मेडिकल स्टोर वाले भैया से कहिए कि प्लीज़ हमको पहले कंसल्टेशन करवाइए, हम प्रिस्क्रिप्शन पाएंगे, उसके बाद ही हम इलाज कराएंगे। और ऐसा करके आप अपने आप को एक अच्छा एविडेंस बेस्ड सॉलिड ट्रीटमेंट प्रोवाइड करिए। ये केवल आज हमने बच्चों की बात की, आगे के पर बात करेंगे। हमें मिलकर ये प्रण लेना है कि कोई भी व्यक्ति का इलाज बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन, बिना प्रॉपर सलाह, बिना सही गाइडेंस के हम नहीं करेंगे। आप आगे बढ़िए और अपने मेडिकल स्टोर पर 5 मिनट का एक्स्ट्रा समय लेकर जाइए, डॉक्टर से सलाह करिए, प्रिस्क्रिप्शन पाइए और उसके बाद ही इलाज करिए। ध्यान दीजिएगा, हमें आपको साथ में प्रण लेना है, नो दवा बिना सलाह, नो दवा बिना सलाह। ये आपके बच्चों के लिए, आपके परिवार के प्रत्येक सदस्य के लिए, आपके माता पिता के लिए ये बहुत आवश्यक है। नो दवा बिना सलाह। नमस्कार, धन्यवाद।